हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल विसु रैंडम टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको वीवो के मोबाइल का बैक पैनल, बैक कवर, बैक ग्लास के बारे में बताऊंगा। कौन से मॉडल का बैक पैनल किस टाइप का आता है। तो फ्रेंड्स, आपको पता है अपना मोबाइल गिर जाता है तो अपना बैक पैनल भी डैमेज हो जाता है, ब्रोकन हो जाता है, जिसकी वजह से अपन को अपना बैक पैनल चेंज करना पड़ता है, जिसको चेंज करने से आपका मोबाइल पहले के जैसे सही हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अगर आपके पास वीवो का कोई भी मोबाइल है, किसी भी मॉडल्स का, तो आप उसका बैक पैनल चेंज कर सकते हो अगर आपका क्रैक हो गया है, डैमेज हो गया या ब्रोकन हो गया है तो। और फ्रेंड्स, साथ ही अगर आपके पास वीवो का मॉडल है और आपका बैक पैनल क्रैक या स्क्रैच या ब्रोकन हो गया है तो आपको बाई करना है, चेंज करना है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, वहाँ मैं आपके क्वेश्चन का रिप्लाई दूंगा। और फ्रेंड्स, चैनल पे न्यू आए हो तो चैनल को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं ऐसे रिलेटेड वीडियो इस यूट्यूब चैनल पे लाता रहता हूँ। चलिए फ्रेंड, वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा मैंने वीवो के सभी मॉडल्स के बैक पैनल के बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है कौन से मॉडल का बैक पैनल किस टाइप का आता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसा लगा? आई होप यू वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही प्रेस बेल आइकन, जिससे मेरा जो भी न्यू वीडियो आए आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। जय हिंद, वंदे मातरम।